तो मैं दिखाता हूँ क्या इंजन कस्टमर बता रहा है इंजन नो जा रही है। पहले अभी देखो चली कितनी गाड़ी चली है 1984 किलोमीटर। टैपिड नो जा रही है। देखो मैं आपको आवाज़ सुनाता हूँ इंजन में क्या आवाज़ आती है। साइड करके आवाज़ सुनाता हूँ कैसी आवाज़ आ रही है। देख सकते हैं मैं जैसे गाड़ी स्टार्ट कर दी है आवाज़ सुनाता हूँ आवाज़ कैसी आ रही है। ये समझा आवाज़ आ रही है। मैं दिखाता हूँ किस चीज़ की आवाज़ आ रही है। हमें इसका टैबलेट ढक्कन खोलेंगे हम। ये टैबलेट के चार ढक्कन खोलेंगे इसके हम। अब दिखाता है आवाज़ किस चीज़ की आ रही है किस चीज़ की नहीं आपको दिखाते हैं। जैसे देख सकते हैं हमने ऊपर का टापा खोल दिया। पहले इसको हम टॉप पे करेंगे। अब टॉप पे इसकी टाइमिंग में दिखा दूँगा। टाइमिंग कैसे मिलाते हैं और दिखाता हूँ टॉप पे कैसे करें। अब टॉप पे करते हैं। टॉप पे करके आपको दिखाता हूँ मैं आपको। अभी देख लो बिना टॉप के कर रही है टैबलेट लूज है इसके। अभी टॉप पे करते हैं। टॉप पे दिखाते हैं कितना टैबलेट लूज है। जैसे कि देख सकते हैं हमने टॉप पे कर लिया। टॉप पे क्या है इसका एक ये बिंदु है और ये वाली लाइनिंग आमने सामने और ये बिंदु आगे आना चाहिए फ्रंट की साइड। अब देखो इसके टैबलेट कैसे लूज पड़े हैं देख सकते हो। ऊपर वाले दिखाऊँ तो ऊपर वाले भी लूज पड़े हैं। जैसे कि देख सकते हैं हमने टैबलेट सेट कर दिए हैं। और इसके टैबलेट का क्लियर बता दो कितना 0.4 होता है भाई। अब 0 पॉइंट अगर आपका टैबलेट सेट करना 0.4 करना। फिलर गैस से चेक कर लेना। हमने चेक कर लिया फिलर गैस से 0.4 ये देखो। अब लगाते हैं गाड़ी में आपको इंजन की स्टार्ट करके आवाज़ सुनाता हूँ। जैसे कि हम टापा लगाएंगे टापा के रबड़ भी चेक कर लेना। रबड़ ढंग से बैठी नहीं चाहिए। नहीं बैठी होगी तो गाड़ी के ऑयल लीक करेगा। रबड़ देखो ढंग से बैठी है। अब लगाते हैं इसके अंदर और आपको इंजन की स्टार्ट करके आवाज़ सुनाते हैं। जैसे कि देख सकते हैं टैबलेट सेट कर चुके हैं। गाड़ी आपको स्टार्ट करके आता हूँ आवाज़ कैसी है कैसी नहीं है। जैसे देखो गाड़ी स्टार्ट कर दी आवाज़ बड़ी शांत हो चुकी है देख सकते हैं आप। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले भाई। ऐसी वीडियो जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो। ऐसे तुम्हारा भाई वीडियो बनाता रहेगा।